नमस्ते दोस्तों। माई सेल्फ डॉक्टर प्रशांत राठौड़। कोरोना के इस समय पर सभी हम घर में हैं, लॉकडाउन में हैं और केसेस बढ़ रहे हैं। इसके उपलक्ष्य में हम घर में खुद को बचाने के लिए या फिर अपने श्वसन संस्था से रिलेटेड जो भी कंप्लेंट्स हैं उनको कम करने के लिए क्या कर सकते हैं, इस बारे में मैं विचार कर रहा था। तो एज अ आयुर्वेद फिजिशियन मैंने घर में अपने मसाले के डब्बे देखे और उसमें मुझे कुछ चीज़ें मिली। आज लॉकडाउन है, आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं, कई सारे आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर्स भी बंद है। सिर्फ आपको एलोपैथिक के मेडिकल स्टोर मिलेंगे, लेकिन वहाँ पे आयुर्वेदिक दवाइयाँ शायद ही आपको मिल पाए। लेकिन अपना घर ही एक अच्छा खासा मेडिकल स्टोर या फिर दवा का खजाना हो सकता है। अगर आप अपने घर में मसालों के डिब्बों में अगर देखेंगे तो आपको कुछ चीज़ें मिल सकती है। यहाँ पे मैंने जब मेरे घर में झांक के देखा तो मुझे कुछ चीज़ें मिली है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अगर इन चीज़ों को मिला के हम कुछ दवाई घर पे बना सकते हैं तो डेफिनेटली कोरोना से रिलेटेड गले की खिचखिच है, थ्रोट इरिटेशन है, सांस लेने में दिक्कत है, ये चीज़ें को सिम्टम्स जो है उसको हम कम करने के लिए हेल्प कर सकते हैं। आइए मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। देखिए, पहले तो मुझे यहाँ पे मिला है लवंग। मेरे घर में लवंग का लवंग आपके घर में हो सकता है डेफिनेटली। दूसरा मुझे मिली है काली मिरी, जिसको संस्कृत में मरीच कहा गया है। तो ये मिरी यहाँ पे मिली हुई है मुझे। उसके साथ साथ दालचीनी इसको संस्कृत में त्वक कहते हैं। इलायची मुझे मिली है, इलायची भी का साठा भी स्टॉक मेरे घर में था। ये छोटी इलायची है और ये है बड़ी इलायची जो मसाले में यूज़ की जाती है। छोटी इलायची का यूज़ ऐसे घर में काढ़ा बनाने के लिए या फिर मुख शुद्धि के लिए भी किया जाता है। और तीसरी और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है शुंठी, जिसको सौंठ हम बोल सकते हैं। सौंफ नहीं, सौंठ, शुंठी। तो ये शुंठी मुझे मिली है और साथ ही साथ है ये अदरक। तो ये चीज़ें हैं जो हमें डेफिनेटली घर पे मिल सकती है। अभी इन सारी चीज़ों का यूज़ करके आप घर में शहद के साथ इसको मिला के एक मेडिसिन बना सकते हैं। जो मेडिसिन हमें ये कोरोना सदृश या फिर कफ विकारों से रिलेटेड जो कंप्लेंट्स है वो कंप्लेंट्स कम करने के लिए हेल्पफुल हो सकती है। सबसे पहले तो मैं आपको शॉर्ट में ही बताना चाहूँगा कि लवंग जो है, ये लवंग प्राणवह स्रोतस, श्वसन संस्था से रिलेटेड, रेस्पिरेटरी ट्रैक से रिलेटेड डिफरेंट डिजीजेस के लिए ये लवंग काम में आती है। श्वास कास हिक्का जिसे हम बोल सकते हैं, गलग्रह अर्थात थ्रोट इरिटेशन और नाक में कफ जम गया है, उसके लिए भी लौंग काम में आएगा। इसका एक शॉर्ट में रेफरेंस में आपको बताना चाहूँगा। भाव प्रकाश निघंटु आयुर्वेद का एक ग्रंथ है, उसमें कहा है लवंगम कटुकम तिक्तम लघु नेत्रहितम हीमम दीपनम पाचनम रुचम कफ पित्तास्त्र नाशनम। तो कफ विकार में लवंग बहुत ही अच्छी हमें मदद करती है। सेकंड है मरीच, जिसके बारे में मैंने आपको बताया है। तो ये जो मरीच है, इसको भी श्वसन संस्था से रिलेटेड अलग अलग बीमारियों में यूज किया जाता है। खाली इसमें देखना होता है कि ये मीरे के साथ पपई का बीज कई बार मिक्स किया जाता है कॉन्टेमिनेट करने के लिए, तो वो हमें नहीं होना चाहिए। ओरिजिनल मीरे हमें अभी भी आप जनरल स्टोर से मीरे और लवंग, इलायची, दालचीनी आपको मिल सकती है। इसके बारे में कहा गया है मरीचम कटुकम तीक्ष्णम दीपनम कफवातजितम उष्णम पित्तकरम वृक्षम श्वास शूल कृमि न। तो श्वास और शूल विकार, श्वास विकार अर्थात रेस्पिरेटरी ट्रैक से रिलेटेड बीमारियों में भी मरीच का उपयोग बहुत ही अच्छी तरह से हो सकता है। इसके साथ साथ हम एला अर्थात इलायची, जो है बड़ी इलायची और छोटी इलायची यहाँ पे दिखाई हुई है। तो ये छोटी इलायची जो है लघु एला इसको कहा जाता है या फिर सूक्ष्म एला, और ये है बृहत एला। दोनों में से कोई सी भी इलायची चलेगी। आपके पास अगर घर में छोटी इलायची है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं।
इसके बारे में भाव प्रकाश निघंटु में कहा है, रसेतु कटुका शीता लाघवी वातहरी मता एला सूक्ष्मा कफ श्वास कार्शो मूत्र पृच्छहत। तो एला इलायची भी कफ विकार, श्वास विकार, कास विकार में लाभदायक है। थ्रोट इरिटेशन, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है, सांस लेने में दिक्कत है, कफ है, स्नीजिंग है, कफ कोल्ड है, इसमें भी इलायची का बहुत अच्छा इलाज है, ऐसे हमारे शास्त्रकारों ने पहले से ही बता के रखा हुआ है। अभी इसके बाद दालचीनी जो है, इसको त्वक कहा जाता है। तो दालचीनी के बारे में कहा है कि त्वचम लघु उष्णम कटुकम स्वादु तिक्तम च रुक्षकम पित्तलम कफ वातग्नम कंडुम वातमारु। अर्थात ये भी कफ विकार में दालचीनी का भी उपयोग डेफिनेटली होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो घर में हमें इजीली अवेलेबल हो सकती है। इन चीज़ों को लेकर के हमें साथ में शहद अर्थात मध, हनी, ये हनी के साथ अगर हम इन चीज़ों को एक खलबत्ते में बारीक करके पीस ले इनको, और उसको अगर हम शहद में मिला दें तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा कफ सिरप हम घर पे ही बना सकते हैं। अभी इसको कैसे करना है, यहाँ पे ये जो मिरी दिखाई मैंने आपको, तो ये मरीच का ये चूरन बनाया हुआ है, वो मरीच हमने यहाँ पे डाला हुआ है। देन ये जो त्वक है, ये त्वक मैं इसमें डाल रहा हूँ, त्वचा। इलायची है, खुली की हुई इलायची, इसको भी मैंने इलायची को भी डाला है। और देन ये सूंठ है, तो ये सूंठ को भी हमने इसमें अभी डाल दिया है। देन नाउ मैं इसको क्रश कर रहा हूँ। आप घर पे बैठ करके डेफिनेटली इसको क्रश कर सकते हैं। पहले आपको खलबत्ते में आप इसको क्रश करें अच्छे से। थोड़ा सा आपको इसको पार्टिकल्स, स्मॉल पार्टिकल्स होने चाहिए। पहला ये करने के बाद भले ही आप इसको मिक्सर में भी लगा सकते हैं। ये सारी चीज़ें है थोड़ी थोड़ी मात्रा में हमने ली है। मैं आपको वापस चीज़ें बता दूँ, मिरी है, दालचीनी है, इलायची है, छोटी इलायची या बड़ी इलायची जो भी आपके घर में अवेलेबल है, लवंग है और सूंठ है। इन सारे चीज़ों को मैंने एकत्रित किया हुआ है और एकत्रित करने के बाद ये खलबत्ते में मैं इनको कूट रहा हूँ, पीस रहा हूँ, छोटा इसका चूरन जैसा भाग कर रहा हूँ। और शहद हमारे पास इजीली अवेलेबल होगा घर में, नहीं तो मेडिकल स्टोर में भी कुछ शहद आपको इजीली मिल सकता है। कोई भी ब्रांड का आप शहद की बोतल खरीद करके ले सकते हैं। अभी ये जो बारीक किया हुआ है, इसके फाइन पार्टिकल्स आप देख सकते हैं। तो इसका जो बड़ा पार्ट है इसको भले आप छान ले और वापस इसको कूट ले। जो बारीक बारीक पाउडर फॉर्म में हुआ है, ये पाउडर फॉर्म इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। तो इसको हम इस शहद में डाल देंगे और शहद में डालने के बाद हमें इसको मिक्स करना है अच्छे से। ना ही गरम करने की जरूरत है। हल्की सी हल्दी आप इसमें डाल सकते हैं और ये ऐसा होना चाहिए कि जैसे कि पेस्ट हो। एक अच्छा खासा पेस्ट यहाँ पे बन जाएगा। इसको हमें अच्छे से हिलाना है और ये शहद का पेस्ट बन गया है। और ये शहद का पेस्ट आपको चाट चाट के खाना है। देखिए, इस प्रकार से ये बनी हुई दवाई दिन में 7 से 8 बार आप एक चम्मच, आधा चम्मच, आधे चम्मच की मात्रा में, इस मात्रा में आप लेके काट सकते हैं। और इसके बाद हमें पानी नहीं पीना है, ऐसा ही इसका स्वाद मुंह में बना रहे, क्योंकि जो दवाइयाँ हमने शहद में डाली है वो हमारे गले में रहनी चाहिए। दिन में 7 से 8 बार 1-1 घंटे में अगर हम इसको चाटे, जिसको आयुर्वेद में मुहुर मुहुर कहा है, थोड़ी थोड़ी मात्रा में और नंबर ऑफ इंटेक्स को बढ़ा के
एक एक घंटे में हम एक एक उंगली इसको चाटेंगे तो डेफिनेटली आपको थ्रोट इरिटेशन, सांस लेने की दिक्कत, कफ विकार और कोरोना के जो लक्षण है वो लक्षण, उनके सदृश लक्षण से मुक्ति पाने के लिए कुछ हद तक आपको डेफिनेटली मदद हो सकती है। माई सेल्फ डॉक्टर प्रशांत राठौड़, डॉक्टर राठौड़ आयुर्वेदा, ये हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इस प्रकार की आयुर्वेदिक होम रेमेडीज हम आपको हमेशा बताते रहेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे होम, स्टे सेफ, गो कोरोना गो। थैंक यू।